हेलो एवरीवन, आई एम कैलकुलेटर डॉक्टर ब्रजन और इज माय पेशेंट है। आज हमारे पास में गुरु जी हैं। गुरु जी, शुभ नाम क्या है आपका? कुलदीप नाथ, जी, कहाँ से हैं आप? राजस्थान से। राजस्थान से। क्या प्रॉब्लम हो रहा है गुरु जी, बताएंगे आपको? मेरी एक साइड में पूरी शरीर में दर्द है, कान तक। कान तक मतलब सर में रहता है और हाथ में भी आता है? हाथ में आता है पूरे में। ओके, पूरा बताएंगे क्या क्या रहता है? कमर में जकड़न रहती है, हम्म, पांसलियों तिरछी है। जी जी। मतलब बॉडी का जो स्ट्रक्चर है वो टेढ़ा हो रहा है, वो स्लाइड हो रहा है, स्लाइड स्कोलोसिस। है। ओके, अभी हम इनको देखते हैं क्या प्रॉब्लम है, उसके बाद देखते हैं क्या फीडबैक मिलता है। अब इनकी बॉडी को गुरु जी की पालपेट करते हैं, क्योंकि होता क्या है कि देखो, एक जो साधु का जो जीवन होता है वो एक कंटिन्यू एक तपस्या करना, बैठना, ऑलमोस्ट थोड़ा सा बैड पोस्चर के कारण थोड़ा सा क्या होता है कि ये प्रॉब्लम होता है। अभी देखते हैं गुरु जी को क्या रिलीफ मिलता है। ठीक है गुरु जी, हाँ जी। इधर देखिए। अभी हमें जैसे इनके महाराज जी का पालपेट कर रहे हैं तो थोड़ा सा अभी ये है कि ये इधर हल्का सा है, ये पेन आ रहा है महाराज जी, देखो ये वर्टिब्रा बाहर है, इधर नहीं है। ये है ना बाहर, ये शिफ्टेड हो रहा है इनका 3 4 ये वर्टिब्रा। अभी हम इनको एडजस्ट करेंगे, लूज लूज लूज, डीकम्प्रेस, बस रिलैक्स। अब ठीक है महाराज, देखो। अच्छा है। ओके, शोल्डर एडजस्टमेंट, सांस लेंगे, ब्रीद इन ब्रीद आउट, बस लूज। एक बार और, एक बार और, एक बार और, एक बार और, लूज छोड़ो, बस यहाँ से देखो। एक बार और, एक बार और, और यहाँ से S1 ज्वाइंट लूज, नी एडजस्टमेंट, रोटेशन, लूज, एक बार और, सांस लेंगे, छोड़ेंगे बाहर, एक बार और, लूज छोड़ो, गर्दन नीचे रखो, लूज छोड़ो, जगन्ना नहीं बॉडी को, लूज, साइड से लूज, एक करवट लेंगे, लूज छोड़ेंगे, लूज, एक बार, लूज छोड़ो, बस छोड़ो, ब्रेक बढ़ पा रहा, खड़े जाओ महाराज जी, ऐसे वो करो, मुंह छोड़ना, सांस लेंगे, पीछे को खड़े जाओ महाराज जी, रिलैक्स, लेट वेट भी देखिए। हेलो एवरीवन, अभी देखते हैं इनको महाराज जी को जो पेट से भी जो प्रॉब्लम रहता है, अभी छुएंगे इनको, पालपेट करते हैं, देखते हैं इनको कहाँ से क्या प्रॉब्लम है। जैसे चेक कर रहे हैं, देखो ये इधर पेन है महाराज जी को, इधर नहीं है, ये पेन है ना महाराज जी? हाँ, ये चलो उसको एडजस्ट करते हैं अभी।
रिलैक्स। सांस लेंगे, छोड़ो बाहर। ये नाभि आपके ऊपर चढ़ी हुई है, अप्रोक्सीमेटली 2 इंच। डायफ्राम रिलीज। वन साइड घूमेंगे महाराज जी थोड़ा सा एक बार, बस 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 वापस उसी पोजीशन में, वापस उसी पोजीशन में। एक सांस लेंगे, डायफ्राम रिलीज, छोड़ेंगे बाहर, रिलैक्स। अब देखो पेन आना शुरू हो गया, रिलैक्स रिलैक्स रिलैक्स। एक सांस लेंगे, छोड़ेंगे बाहर, रिलैक्स। सांस लेना, छोड़ेंगे बाहर, फिर सांस लेंगे, छोड़ेंगे बाहर, छोड़ दो। अब देखना महाराज जी कहाँ पेन है, छोड़ो छोड़ो। अब देखो नाभि ठीक बोल रही है, ठीक है ना? देखो नाभि कहाँ बोल रही है, सेंटर में मस्कुलर पेन रहेगा, बाकी पहले से ठीक है। देखो पहले से ठीक है। इसको दबाना है मेरे को, ऐसे दबा दो उसको। हाँ 40 डिग्री एंगल, डायफ्राम को ऐसे करो। अब देखना महाराज जी दोनों साइड से इक्वल फील हो रहा है ना? अब पेन नहीं है ना? नहीं है। साइड से खड़े करो, चलो वॉक करना थोड़ा सा, चलो चलो कैसा कैसा फील हो रहा है आपको? पूरी बॉडी को देखो, हाथ चला के कैसा क्या फील हो रहा है, कैसा लग रहा है महाराज जी बताएंगे। अभी गुरुजी का फीडबैक जानते हैं, जो कैरोप्रैक्टिक इन्होंने ट्रीटमेंट लिया है। महाराज जी जैसे चिकित्सा है, शायद इससे पहले आप अवगत नहीं होंगे इस बीमारी के बारे में, मतलब ये जो ट्रीटमेंट जो हम करते हैं इसके बारे में शायद आपको पहले जानकारी नहीं होगी। हाँ जी। तो ये जो ट्रीटमेंट दिया है महाराज जी, जैसे कि विदाउट मेडिसिन, मतलब बिना किसी दवाई के ट्रीटमेंट है, बिना कोई सर्जरी के है, तो आपको कैसा लगे? उसके बारे में क्या कहना चाहते हैं? मेरे को तो बहुत अच्छा लगा, बगैर दवाई के, बगैर कोई मेहनत के तुरंत आराम। अच्छा महाराज जी, ये कितने साल से प्रॉब्लम चल रही थी आपको? मेरे को 3.5 साल से। 3.5 साल से। अभी आपको जैसे आपका ये सेशन हुआ है, मतलब दूसरा विजिट है, तो कितनी % ठीक फील कर रहे हैं पूरी बॉडी को? मैं 90% ठीक हूँ। 90%। अभी हमारे चाचा है कुलदीप जी, हरियाणा पुलिस में है, जो कि सर क्या कहना चाहते हैं? जैसे आप उनको लेके आए थे, आपको पता था इनके बारे में? मेरे को बाबा जी मिले थे, तो मैं जब भी देख लिया तो मेरे को बहुत ज्यादा पीड़ा है, जोड़ों में जकड़ना है जी। तो मैं बजरंग डॉक्टर से पहले से अवगत था, तो मैंने बाबा जी को बताया, बाबा जी मैं आपको लेकर चलूंगा, विगत दवाई के इलाज होगा वहां पे, तुरंत इलाज होगा, और जैसे ही इलाज होगा तुरंत आराम होगा। तो ये इस बात से अवगत होकर बाबा जी चलने के लिए मंजूर हुए और फिर यहाँ पहुंच गए। क्या करते हैं सर आप? मैं हरियाणा पुलिस में ऐसा ही हूँ, तक मेरी ड्यूटी है। अच्छा, तो आप संतुष्ट है जैसे आप इनको लेके आए, मतलब अच्छा लगा ना भाई आप इनको से लेके? मैं बिल्कुल संतुष्ट हूँ, और बाबा जी ही खुद बता रहे हैं कि मुझे 90% आराम है। ठीक है, जिनको महाराज जी ऐसी समस्या रहती है, तो आप क्या मैसेज देना चाहते हैं? भाई उनको आगे इलाज कराना चाहिए, इसका कोई और इसका फायदा लेना चाहिए, कोई साइड इफेक्ट नहीं है। ठीक है महाराज, आपका वीडियो अपलोड कर सकते हैं यूट्यूब के लिए। हाँ।